हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। आज के हमारे लेक्चर में हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, वो भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का, हमें हेल्प करता है इन डिसाइडिंग द बिहेवियर ऑफ दैट मॉलिक्यूल। सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस वी कैन से सर्टन थिंग्स। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमारा यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट होगा और वो है स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल्स, स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल्स। स्टूडेंट्स, आई टोल्ड यू इन द प्रीवियस लेक्चर, इफ सपोज NB इज नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स एंड NA इज सपोज नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, ओके। सो आई टोल्ड यू D इज फॉर बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन एंड A फॉर एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन। सो हियर नंबर वन केस इज पॉसिबल, और आई विल से हियर A, NB इज सपोज ग्रेटर देन NA, मतलब इफ द नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स आर ग्रेटर इन नंबर देन द नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, देन इन सच अ केस वी कैन से दैट सच अ मॉलिक्यूल इज स्टेबल, ठीक है। लेकिन अगर नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स आर लेस देन द नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, सच अ मॉलिक्यूल इज सेड टू बी अनस्टेबल, और वी कैन से सच अ मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट। इट्स अ वेरी सिंपल थिंग। जब भी हम लोग यहाँ पे लिखेंगे या फिर आपको क्वेश्चन आएगा एक्सप्लेन द फॉर्मेशन ऑफ एनी मॉलिक्यूल, फॉर एग्जाम्पल टेक योर N2 मॉलिक्यूल, ऑन द बेसिस ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, तो इसमें आपको सबसे पहले बताना होगा, उसका निकालना पड़ेगा प्रॉपरली डायग्राम, जैसे हमने निकाला था लेक्चर में, प्रीवियस लेक्चर में। टुडे ऑल्सो वी विल ड्रॉ द सेम थिंग्स हियर, और उसके बाद आपको इन चीज़ों को वहाँ पे मेंशन करना जरूरी होगा। उसमें से सबसे पहले रहेगा स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल, देन द सेकेंड aspect we have to mention here, that is nothing but the bond order. So here students, it is 1/2 the difference between number of bonding electrons and number of antibonding electrons. So here we can write here the formula for bond order, or wo formula jo hai, it is equal to 1/2 in bracket NB minus NA, number of bonding electrons minus number of antibonding electrons, iska 1/2, iska half jo hoga, that is nothing but the bond order. You know that we can simply say here, if the bond order is 1, means here single bond is present between that two atomic orbitals, or we can say atoms. If the value of bond order is 2, then we can say here there is a presence of double bond between the two atoms. At the same time, if suppose the value of bond order is 3, then we have to say the molecule contain a triple bond. So it's a very simple thing that is known as a bond order. Okay, so here bond order is the second important thing. Then suppose here students,
If the value of bond order is negative or zero, then we have to say that such a molecule is unstable or never exist. Okay, so यहाँ पे है, यह हमारा second important aspect जिसको हम लोग बोलेंगे bond order. Then the third thing here is nothing but the bond length. Bond length. It is the equilibrium distance between the nuclei of two bonded atoms. So we have to say here it's nothing but the bond length. So here, as the bond length decreases, bond order, yes, or we have to say here, as the bond order increases, bond length decreases. So here I am writing the statement, statement here, the bond length decreases as bond order increases. Bond length, bond length decreases with increase in bond order. This is very important thing that we have to understand. Bond length decreases with increase in the bond order. Students, for example, agar carbon-carbon single bond, carbon-carbon double bond aur carbon-carbon triple bond ki hum dekhenge, to aapko pata hai ki pehle case mein aayega bond order 1, isme aayega 2 aur isme aayega 3. To inki jo bond length hai, suppose here for here carbon-carbon single bond ke liye jo value hai, its value is 154 picometer. For double bond, the value is 133 picometer, and for triple bond, the value is 120 picometer. So, देखिए, bond length decreases with increase in bond order. यहाँ पे तीन है bond order और इसका देखिए कितना आया है bond length. I told you क्या होता है bond length. If suppose there are two atoms like this, और ये है इनके न्यूक्लियस, तो इसका न्यूक्लियस और इसका न्यूक्लियस इनके बीच का जो डिस्टेंस है, इसको हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं बॉन्ड लेंथ. ओके, सो दिस इज द थर्ड इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट वी हैव टू राइट हियर. देन द नेक्स्ट वन इज हियर, फोर्थ वन वी हैव टू राइट, ये इसमें रहेगा मैग्नेटिक नेचर उस मॉलिक्यूल का. So about this, I have told you in the previous lecture also. Agar yahan pe, I told you, if the molecule contain unpaired electrons, then such a molecule is known as paramagnetic in nature. आपको याद होगा previous lecture में हमने देखा था formation of oxygen molecule. तो इसमें हमें पता है कि oxygen molecule is a paramagnetic. On the basis of MOT, we have, you know, explained it in the previous lecture also. लेकिन अगर if the molecule contain all the electrons paired electrons, ऐसा जो molecule यहां पे रहेगा वो रहेगा डाई मैग्नेटिक इन नेचर. सो इन दिस वे वी हैव टू मेंशन
the magnetic behavior of that molecule. It's a very simple students. आपको बस देखना ये है कि electrons unpaired है या नहीं है. और याद रखिएगा, इससे पहले भी मैंने आपको बार बार बोला है कि आपको इलेक्ट्रॉन को फिल करना है as per the Hund's rule. So these things we have to properly note down in the notebooks and they are very very important. Okay, so note down these things properly. चलिए अभी हम कुछ देखते हैं यहाँ पे सम ऑफ द एग्जांपल्स दैट इज बॉन्डिंग इन सब होमोन्यूक्लियर डायटॉमिक मॉलिक्यूल्स. द मीनिंग ऑफ द वर्ड इज यू नो दैट होमोन्यूक्लियस, आई मीन होमोन्यूक्लियर मीन्स कंटेनिंग द सेम न्यूक्लियस, डायटॉमिक मॉलिक्यूल्स. जानेंगे हम सबसे पहले H2 मॉलिक्यूल का कैसे होता है फॉर्मेशन. सो यू नो दैट इन केस ऑफ हाइड्रोजन एटम हैविंग जस्ट वन इलेक्ट्रॉन, so the configuration will be 1s1. तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि हम लोग जो डायग्राम निकालते हैं, here we have to mention energy, yes, and then we have to show here atomic orbitals. So I will write here AO and same here I will write AO. ठीक है, तो ये जो है in case of hydrogen I have to write here 1s1 and here also I will write 1s1. तो यहाँ पे ये जो दोनों atoms है hydrogen के, इन दोनों के पास है एक ही electron. इसका spin होगा upward, तो इसका spin होना चाहिए in the downward direction. Yes, okay, but you know that they have shown here both the spin in the upward direction. I'm sorry. तो यहाँ पे ठीक है ये होगा, तो ये एक्चुअली इनमें क्या हो जाएगा, देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ बॉन्डिंग एंड एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स. सो आई राइट हियर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, और यहाँ पे बीच में हम लोग लिखते हैं, आपको पता है वी हैव टू राइट हियर फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो दैट यहाँ पे सबसे पहले होगा सिग्मा 1s और ये है सिग्मा स्टार 1s. जो ऑर्डर मैंने आपको बोला था इन द प्रीवियस लेक्चर दैट यू हैव टू रिमेंबर. अभी हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है, सो द इलेक्ट्रॉन नंबर 1 विल कम हियर एंड सेकंड विल कम हियर. ठीक है, तो यहां पे इस तरीके से हो जाएगा फीलिंग. तो अभी देख सकते हो कि यहां पे इलेक्ट्रॉन दो ही है, तो दो इलेक्ट्रॉन जो है ये जाएंगे इन द बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल. तो ये आपको पता है ये है BMO और ये है ABMO. BMO का मतलब मालूम है ना क्या होता है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ये कौन सा है, ये है एंटी बॉन्डिंग. ठीक है, तो इस तरीके से अगर हमने यहाँ पे दिखाया तो आपको पता है जो चीज हम यहाँ पे लिखते हैं पहले कि NB का जो नंबर यहाँ पे है, NB आई मीन नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं यहाँ पे 2, और जो वैल्यू है NA का, NA मतलब क्या होता है नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन, वो यहाँ पे बिल्कुल 0 है. सो अगर हम लोगों ने यहाँ पे निकाला, अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो NB इज ग्रेटर देन NA, सो वी कैन से हियर द मॉलिक्यूल इज स्टेबल. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू राइट हियर एज NB इज ग्रेटर देन NA द मॉलिक्यूल इज स्टेबल. सेकेंड थिंग वी हैव टू राइट ऑल्सो अबाउट द बॉन्ड ऑर्डर. तो बॉन्ड ऑर्डर की जहां तक बात है तो 1/2 इन ब्रैकेट NB-NA ये है इसका फॉर्मूला. तो 1/2 NB का वैल्यू कितना है 2-0, तो हो जाएगा यहाँ पे 2, तो 2 विल गेट कैंसल एंड देन द वैल्यू विल बी ओनली 1 हियर. इसका मतलब ये हुआ कि दो हाइड्रोजन एटम के बीच में यहाँ पे है सिंगल बॉन्ड, प्रेजेंस ऑफ सिंगल बॉन्ड बिटवीन द टू हाइड्रोजन एटम्स. तो ये हमने बोला रिगार्डिंग द बॉन्ड ऑर्डर. ठीक है, अभी ये हो गया इसका बॉन्ड ऑर्डर. अभी और एक बात आपको पता है,
अगर हमको डिस्क्राइब करना है कि कैसे होता है इसका मैग्नेटिक बिहेवियर, तो आपको पता है कि यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, सो हियर वी हैव टू राइट हियर द मॉलिक्यूल इज डाई मैग्नेटिक इन नेचर, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, इसमें दोनों के इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, दोनों भी यहाँ पे पेयर्ड है, सो वी हैव टू राइट हियर द मॉलिक्यूल इज नथिंग बट द डाई मैग्नेटिक मॉलिक्यूल। अगर यहाँ पे होता इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, वी हैव टू राइट हियर द मॉलिक्यूल इज नथिंग बट द पैरा मैग्नेटिक मॉलिक्यूल। ओके, तो इस तरीके से अभी हमने यहाँ पे मेंशन किया है इन केस ऑफ H2 मॉलिक्यूल। तो ये जो चीज है, तो स्टेबिलिटी के बारे में हमने यहाँ पे बोला है, सेकंड थिंग इज अ बॉन्ड ऑर्डर। ठीक है, तो आप अगर देखा जाए तो आपको पता है हमने देखा था फॉर्मेशन ऑफ H2 मॉलिक्यूल, तो H और H के बीच में जो होती है बॉन्ड लेंथ इट्स एक्चुअली 74 पिकोमीटर्स। अभी ये इसके लिए मतलब इसके जो मैंने लिखा है बोर्ड पे इससे हमने एक्सप्लेन नहीं किया, इट इज स्टडीड ऑन द बेसिस ऑफ स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडीज। तो ये एक्चुअली ये जो आया है वैल्यू आपको पता है हमने निकाला था ग्राफ हाउ द फॉर्मेशन ऑफ H2 मॉलिक्यूल टेक्स प्लेस एट द सेम हियर यू नो एट द सेम टाइम द वैल्यू ऑफ द बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो इसका वैल्यू आता है 438.0 ओनली। ठीक है, तो किलो जूल्स पर मोल ये है इसका बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का वैल्यू। मींस टू यू नो सेपरेट दिस टू एटम्स फ्रॉम द मॉलिक्यूल वी नीड दिस मच अमाउंट ऑफ एनर्जी, दैट इज नोन एज अ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। तो ये है फॉर्मेशन ऑफ H2 मॉलिक्यूल। नाउ लेट्स सी हियर हाउ द फॉर्मेशन ऑफ Li2 मॉलिक्यूल टेक्स प्लेस। सो आई विल राइट हियर फॉर्मेशन ऑफ Li2 मॉलिक्यूल दैट इज लिथियम Li2 मॉलिक्यूल। यू नो दैट फॉर लिथियम लिथियम सो वी नो दैट हाइड्रोजन के बाद आता है हेलियम, फिर आता है लिथियम, सो इसका आता है एटॉमिक नंबर 3, सो 1s2 एंड देन 2s1। अगर हम लोग डायग्राम निकालेंगे इसके लिए तो पता है आपको, तो इसमें पहले क्या आएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू राइट हियर 1s एटॉमिक ऑर्बिटल, इधर भी आएगा फिर 1s, so here 1s2, here also 1s2, then यहाँ पे आएगा 2s और फिर यहाँ पे भी आएगा 2s, तो 2s1 इधर है 2s1 and obviously the increasing energy will be there, energy को हमको दिखाना है कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो ये जो है यहाँ पे मैं लिखूंगा एटॉमिक ऑर्बिटल, यहाँ पे मैं लिखता हूँ AO अगेन। ठीक है, तो 1s2 की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आएगा 1 and 2, 1 and 2, तो इन दोनों के बीच में यू नो दैट देयर इज अ फॉर्मेशन ऑफ सिग्मा 1s एंड देन सिग्मा स्टार यस 1s will be there। पहले होता है बॉन्डिंग, दूसरे बाद में यहाँ पे क्या होता है, देन देयर इज एंटी बॉन्डिंग। तो यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स है 4, 2 यहाँ और 2 यहाँ पे, तो हो गए 4। सो फर्स्ट विल कम हियर, सेकेंड विल गो हियर, थर्ड विल गो हियर एंड फोर्थ विल गो हियर। जहाँ तक सवाल है 2s1 का, सो वी हैव टू राइट इलेक्ट्रॉन हियर लाइक दिस एंड सेम हियर वी हैव टू राइट इलेक्ट्रॉन लाइक दिस। तो ये इन दोनों के बीच में वापस पता है आपको हमें मेंशन करना होगा BMO एंड ABMO। तो यहाँ पे आएगा सिग्मा 2s और ये है सिग्मा स्टार 2s, एक और एक दो, तो इधर सिर्फ एक और ये दो ऐसे आएंगे और यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से हमें दिखाना पड़ेगा इसका फॉर्मेशन। चलिए द फर्स्ट थिंग वी हैव टू सी दैट एनबी नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, देखिए कितने यहां पे दो और ये दो चार। व्हाट इज एनए, एनए इज इक्वल टू कितने आते हैं यहां पे एनए, एनए इज इक्वल टू टू ओनली। हियर आल्सो एनबी इज ग्रेटर देन एनए, सो वी हैव टू राइट हियर द मॉलिक्यूल इज स्टेबल। आपको पता है ना कैसे हमें देखा था कि अगर एनबी का वैल्यू ज्यादा आता है एनए से, देन वी हैव टू से दैट द मॉलिक्यूल इज स्टेबल। सो हियर वी हैव टू राइट द मॉलिक्यूल इज स्टेबल हियर। देन सेकंड थिंग वी हैव टू मेंशन हियर, इन केस ऑफ Li2 इज बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर को चलो हम लोग यहां पे मेंशन करेंगे, तो 1/2 इन ब्रैकेट यस एनबी माइनस एनए। सो हियर क्या आएगा 1/2 इन ब्रैकेट क्या आता है 4 माइनस 2, सो क्या आएगा वैल्यू यहां पे 1/2 इंटू 2, सो द वैल्यू विल बी इक्वल टू 1। इन बिटवीन द टू लिथियम एटम्स देर इज अ प्रेजेंस ऑफ अ सिंगल बॉन्ड, बॉन्ड ऑर्डर का वैल्यू 1 होना जो होता है दैट इज नथिंग बट प्रेजेंस ऑफ सिंगल बॉन्ड बिटवीन द टू एटम्स, दैट वी हैव टू रिमेंबर। देन द थर्ड थिंग वी हैव टू मेंशन हियर इसका है क्या आता है मैग्नेटिक बिहेवियर और फिर मैग्नेटिक नेचर या फिर मैग्नेटिक नेचर यस। तो इसके बारे में मैं कहूंगा आप यहां पे देखो ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, सो दिस मॉलिक्यूल इज नथिंग बट डायमैग्नेटिक इन नेचर, सिंस ऑल द मॉलिक्यूल्स आर नथिंग बट द सॉरी ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर नथिंग बट द पेयर्ड। सो इस तरीके से हम लोग इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ MOT दैट इज मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इसको आप नोट कर लो प्रॉपरली, आपको लिखने का है कि क्या होता है स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल के बारे में, सो यू कैन ऑल्सो गिव द हेडिंग ओके। नाउ लेट्स सी द फॉर्मेशन ऑफ N2 मॉलिक्यूल ऑन द बेसिस ऑफ MOT यस। तो आपको पता है अभी इन केस ऑफ नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर इज 7, सो हियर 1s2, 2s2, 2px, 2py एंड 2pz, 2 प्लस 2 इज 4, एंड नाउ इलेक्ट्रॉन्स दे विल गेट फिल इन दिस वे। ये तो मैंने लिखा है ओनली फॉर द नाइट्रोजन एटम, ठीक है। तो अभी हमको लिखने का है फॉर्मेशन ऑफ N2 मॉलिक्यूल ऑन द बेसिस ऑफ MOT। If it is asked, it will be asked for 3 to 4 marks. Remember. So I will write here. It's a very important. Very important. Okay. So in case of formation of N2 molecule, you know that we will write here at the bottom 1s atomic orbital. Yes, 1s2 and 1s2. Obviously, आपको तो पता है यहां पे दिखाना पड़ेगा हमें एनर्जी को, इन दिस वे एनर्जी विल गो ऑन इंक्रीजिंग। तो इधर आएगा एटॉमिक ऑर्बिटल, यहां पे भी आएगा एटॉमिक ऑर्बिटल, इधर बीच में आता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। तो 1s2 बाद में है 2s, सो फॉर 2s वी हैव टू राइट लाइक दिस, एंड देन द नेक्स्ट वन इज हियर 1, 2 एंड 3, 1, 2 एंड 3, आई मीन 2px, 2py एंड 2pz, हियर विल बी 2px, 2py and 2pz, 2s2, 2s2,
2px1, 2py1, 2pz1 जैसे दिया है वैसे मैं लिख रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे लिखा है। अभी हमें दिखाना है कि इनमें किस तरीके से होगा फॉर्मेशन। आपको पता है तो सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म होगा बॉन्डिंग यू नो सिग्मा 1s, देन यहां पे फिर आएगा सिग्मा स्टार 1s, ठीक है। सो फिर सिग्मा 2s और फिर यहां पे सिग्मा स्टार 2s। नाउ द मेन थिंग इज हियर, आई टोल्ड यू फॉर द ऑक्सीजन मॉलिक्यूल व्हाट इज द ऑर्डर। तो वहां पे सिग्मा 2pz आता था पहले, अभी यहां पे वैसा नहीं होगा। इनके लिए हमें चेंज करना होगा ऑर्डर को। यहां पे पाई 2px एंड पाई 2py पहले आएगा, फिर बाद में यहां पे आएगा यस सिग्मा 2pz। ये चेंज आपको ध्यान में रखना है। आई टोल्ड यू फॉर फ्लूरीन, फॉर ऑक्सीजन एंड फॉर नियॉन सिग्मा 2pz आता था यहां पे, और ये पाई 2px और पाई 2py जो है यहां पे आते थे। बट इन केस ऑफ अदर मॉलिक्यूल्स, कौन कौन से, मैंने क्या बोला आपको, ऑक्सीजन फ्लूरीन एंड नियॉन के लिए क्या होता है ऑर्डर, फॉर दैट काइंड ऑफ एटम्स हियर सिग्मा 2pz विल कम हियर एंड पाई 2px एंड पाई 2py विल गो हियर, इन तीनों के लिए। बाकी सबके लिए अभी आप देखोगे कैसे मैं यहां पे लिखता हूं। अभी जिस तरीके से मैंने यहां पे लिखा है ये तो हो गए बॉन्डिंग के लिए, तो इसका बिल्कुल मिरर इमेज जो है डायहेड्राइड क्या आएगा यहां पे सबसे पहले, यस इट्स मिरर इमेज शुड बी देयर। सो वी हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल राइट हियर मिरर इमेज। कहने से पहले मैं यहां पे कहना चाहूंगा कि जैसे हमने यहां पे दिखा है ऑर्डर, मतलब पाई 2px और पाई 2py को, वैसे ही आपको यहां पे लिखने का है पाई स्टार 2px पाई स्टार 2py, ठीक है। तो जैसे हमने यहां पे लिखा था क्या आएगा यहां पे पहले पाई 2px एंड पाई 2py, सेम ऑर्डर हमने यहां पे फॉलो किया। याद रखिएगा यहां पे भी आएंगे दो, सो आई विल ड्रॉ दिस अगेन, यस, और फिर सबसे लास्ट में यहां पे आएगा यस क्या आएगा इधर, ये आएगा सिग्मा स्टार 2pz। वैसे उसके हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको ध्यान में रखने का है ये ऑर्डर। तो पाई 2px एंड पाई 2py के बाद में आएगा सिग्मा 2pz, और फिर बाद में ये हमने जो लिखा है पाई स्टार 2px एंड पाई स्टार 2py यहां पे होगा। तो इसे गलत होगा कहना कि मिरर इमेज, आई एम सॉरी फॉर दैट, ठीक है। चलो अभी हमें यहाँ पे लिखा है ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स, और बीच में मैंने लिखा है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। अभी हम इलेक्ट्रॉन्स को फिल करते हैं। 1s2 लिया है यहाँ पे, सो हियर 1 एंड 2, 1 एंड 2, तो 2 और 2 यहाँ पे है 4 इलेक्ट्रॉन्स जिनको हमें प्लेस करना है ठीक यहाँ पे। तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन विल कम हियर, सेकेंड विल कम हियर, थर्ड विल कम हियर एंड फोर्थ विल कम हियर। 2 और 2 4 है, तो हमको यहाँ पे इनको फिल करना है। ये हो गई 2, मतलब 2 मतलब सिग्मा 1s और सिग्मा स्टार 1s की बात। देन सिग्मा आई मीन 2s2 दिया है यहाँ पे, तो 1 एंड 2, 1 एंड 2 हियर। तो यहाँ पे भी 2 और 2 हो गए 4, इनको हमें यहाँ पे प्लेस करना है। बॉन्डिंग का एनर्जी कम होता है नीचे वाले का, तो पहले इसमें इलेक्ट्रॉन आएंगे, तो फिर 1 एंड 2
3 and 4. ये जो दिए है यहाँ पे 2PXY, 2PYZ and 2PZ, I mean 2PX1, 2PY1 and 2PZ1, तो हमको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा 1, 2, 3, 1, 2 and 3. 3 plus 3, 6 electron we have to fill here. Remember, I told you, here also we have to follow Hund's rule. और Hund's rule पता है क्या कहता है? इलेक्ट्रॉन को पहले हमें क्या करना पड़ेगा? सिंगली प्लेस करना होगा, फिर हम उसको पेयर कर पाएंगे. तो यहाँ पे है हमारे पास इलेक्ट्रॉन 6, तो 1 and 2, यस, देन 3 and 4, 5 and 6, हमारे पास 3 और 3, मतलब इलेक्ट्रॉन्स थे 6, तो 6 में से हमने यहाँ पे 6 के 6 इधर भी प्लेस कर दिए हैं. तो पाई स्टार 2PX में और पाई स्टार 2PY में आप देख सकते हो, या इतना ही नहीं, सिग्मा स्टार 2PZ में भी कोई भी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं आया है इस पोर्शन में. तो इस तरीके से अभी मैंने यहाँ पे लिखा है, आप लोग यहाँ पे काउंट कर सकते हो कि इलेक्ट्रॉन का जो काउंट होगा बीच वाले इलेक्ट्रॉन्स का, ये आना चाहिए 14. तो 2 और 2 4, 2 6, 2 8, 2 10, 2 12 और 2 यहाँ पे हो गए 14. तो इस तरीके से हमको यहाँ पे लिखने का है फॉर्मेशन ऑफ N2 मॉलिक्यूल. तो जहाँ तक सवाल है N2 मॉलिक्यूल का, तो इसमें है 14 इलेक्ट्रॉन्स और मुझे अगर लिखना है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो आएगा सिग्मा 1s, 2, देन सिग्मा स्टार 1s, 2, देन यस सिग्मा 2s, 2, देन सिग्मा स्टार 2s, 2, देन यस पाई 2PX, 2, पाई 2PY, 2, एंड देन सिग्मा 2PZ, 2, 2 प्लस 2 4 प्लस 2 6 प्लस 2 8 एंड देन 8 plus 6 is equal to 14. ये मैंने लिखा है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ N2 मॉलिक्यूल. तो ये हमें इसमें पहले लिखना पड़ेगा. बाद में अब हम बात करेंगे रिगार्डिंग द स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल. स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल के बारे में बात करेंगे. तो यहां पे NB का वैल्यू देखते हैं कितना. NB मतलब नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, 2 plus 2 बॉन्डिंग, मतलब आया समझ में, जो नीचे वाले हैं जिनके लिए स्टार नहीं लिखा है हमने, 2 plus 2 4 plus 2 6 plus 2 8 plus 2 10. सो NB का वैल्यू यहाँ पे है 10. नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स का देखे वैल्यू अभी क्या आता है, 2 plus 2 4, बस आगे तो पूरा खाली है, बस यहाँ पे आएंगे इलेक्ट्रॉन 4 ही. तो NB is greater than NA, the molecule is stable. The molecule is stable and molecule exists. Then the second thing we have to write is nothing but the bond order. इसका जो formula है वो है 1/2 in bracket NB माइनस NA. 1/2 NB का वैल्यू यहाँ पे है 10, NA का वैल्यू यहाँ पे है 4, तो 1/2 इंटू 6 आएगा यस 3. सॉरी, देखिए बॉन्ड ऑर्डर का वैल्यू आता है 3, जो मैक्सिमम है किसी भी मॉलिक्यूल के लिए, आई मीन फॉर होमो न्यूक्लियर डायटमिक मॉलिक्यूल्स. इसका मतलब बताया गया कि N और N के बीच में है प्रेजेंस ऑफ ट्रिपल बॉन्ड. ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट, 3 बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए ज्यादा लगेगी एनर्जी, बॉन्ड लेंथ इसका कम होगा. पता है यहां पे इसकी जो बॉन्ड एनर्जी है, मतलब इन 3 बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जो लगती है एनर्जी, वो काफी ज्यादा होगी. इनफैक्ट द वैल्यू ऑफ दिस इज हियर
I think that, yes, 941 kilojoules per mole. Remember, 941 kilojoules per mole, this much amount of energy will be required to break these three bonds between the two nitrogen atoms. Kyunki yahan pe hai triple bond. Sochiye students, N2 molecule के बीच में ये बॉन्ड ब्रेक करना काफी मुश्किल है. उसी का तो फायदा है कि आपको पता है इन द एयर 20% प्रेजेंट होता है ऑक्सीजन एंड 78% होता है नाइट्रोजन. एंड बिकॉज ऑफ दिस नाइट्रोजन ओनली कंबशन बिकम्स लेस रैपिड. कोई भी चीज जल्दी से फायर कैच नहीं कर पाती क्योंकि प्रेजेंस ऑफ इनर्ट एटमोस्फियर लाइक नाइट्रोजन इज देयर. सो ये है इसका बॉन्ड लेंथ, ये है इसका बॉन्ड एंथैल्पी. और बॉन्ड लेंथ की अगर हम बात करेंगे तो इसकी जो बॉन्ड लेंथ की जो वैल्यू है वो है, यस, 0.110 नैनोमीटर. बॉन्ड लेंथ का वैल्यू क्या है? 0.110 नैनोमीटर. इट्स अ वेरी वेरी स्मॉल बॉन्ड लेंथ. बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ के बीच में क्या रिलेशन है यह तो मैंने आपको बताया है अभी. तो यह है बॉन्ड ऑर्डर की बात. सो यू नो दैट नाइट्रोजन मॉलिक्यूल इज अ स्टेबल मॉलिक्यूल बिकॉज यू कैन सी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विच आर प्रेजेंट इन द बॉन्डिंग MO, दे आर ग्रेटर इन नंबर देन दैट इट इज प्रेजेंट इन NA. तो ये बॉन्ड ऑर्डर की बात. अभी हम बात करेंगे क्या होगा इसका मैग्नेटिक नेचर. यस, नाउ यू कैन ऑल्सो गेस हियर इफ यू अंडरस्टैंड दिस प्रॉपरली. देख सकते हो आप यहाँ पे कि सब के सब इलेक्ट्रॉन्स कैसे हैं. यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड, सो वी हैव टू से दैट द मॉलिक्यूल इज डायमैग्नेटिक इन नेचर बिकॉज ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर्ड. सो दैट वी हैव यू नो ऑल दिस थिंग्स वी हैव टू मेंशन प्रॉपरली. ओके, सो इस तरीके से आपको किसी भी मॉलिक्यूल को करना है रिप्रेजेंट. ठीक है, अभी कुछ एग्जांपल जैसे कि हेलियम का है, बेरिलियम का है, HE2 मॉलिक्यूल, BE2 मॉलिक्यूल, C2 मॉलिक्यूल, ये आपको करने का है, होमवर्क के लिए रहेगा है. फिलहाल अभी आपको इसको नोट डाउन करना है. जस्ट नोट डाउन ऑल दिस थिंग्स प्रॉपरली और ये इस तरीके से आपको पेपर में भी लिखना है, थ्योरी के पेपर में. ठीक है, सो राइट डाउन दिस थिंग्स प्रॉपरली. I will say here formation of some of the molecules like BE2 molecule, HE2 molecule, C2 molecule, then ये आपको करने हैं. Students, suppose अगर हमको यहां पे लिखने का है formation of F2 molecule. Then how to write it? चलो अभी यहाँ पे मैं लिखता हूँ. देखो यहाँ पे N2 की जगह पे मुझे लिखने का है F2. So there will be change. I will write here formation of F2 molecule. तो इधर आएगा फ्लूरीन, इसके लिए है एटॉमिक नंबर 9. 1s2, 2s2, 2 और 2 4. फिर भी यहाँ पे 5 बचेंगे तो 5, 6, 7, 8, 9. तो इधर 2 और 2 आने चाहिए. ठीक है, तो 2px में देखिए यहां पे मैं जो भी कुछ चेंजेस कर रहा हूं, मैं ये लिख रहा हूं विद द हेल्प ऑफ रेड मार्कर. आपको ये मिटा के दूसरा वापस लिखना है. तो इधर 2px में आएंगे 2, 2py में आएंगे इधर 2. ठीक है, इधर भी आएंगे 2, इधर भी आएंगे 2. सो वी हैव टू मेंशन दिस थिंग्स हियर. ठीक है, बाकी तो नीचे तो कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि इन केस ऑफ N2 देयर वेर ओनली 7 इलेक्ट्रॉन्स वेर प्रेजेंट. अभी यहां पे इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? 9. सो 2
और देखिए दो और दो चार और ये पांच और ये चार, इस तरीके से लोग पूरे हो जाएंगे। चलिए अभी हम यहाँ पे लिखा, तो ये इलेक्ट्रॉन अभी देखिए कितने हो गए, दो और दो चार और एक पांच, पांच और पांच हो गए दस। अभी हमको फील करना है, तो कैसे फील करेंगे हम लोग, दो और दो चार, दो छ, फिर सात, आठ, नौ और फिर दस। आ रहा समझ में? तो दो और दो मतलब पांच और पांच, टोटल हमारे पास है दस इलेक्ट्रॉन्स जिनको हमें यहां पे प्लेस करना है। तो कैसे आएंगे वो, सो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, हंस रूल को आपको फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये तो मैंने लिखा फ्यूरिन के लिए। यहां पे फिर फ्यूरिन की अगर हम बात करते हैं तो इधर हो जाएगा F2 एंड यू नो दैट 9 टू 18 इलेक्ट्रॉन्स विल बी प्रेजेंट हियर। तो जो हमने यहाँ पे देखे यहां तक तो हम लोग आए थे सिग्मा 2PZ तक, अभी क्या है इसमें चेंज हमने किया है पाई स्टार 2PX2 एंड पाई स्टार 2PY2 यहां पे आ गया। तो ये मैं आगे लिखता हूं पाई स्टार 2PX के लिए 2 एंड पाई स्टार, सॉरी मैंने यहां पे पाई बोला लिखा, सिग्मा लिखा है, यहां पे पाई लिखो, पाई स्टार 2PY इधर आएगा 2, दो और दो चार, दो छः और दो आठ, दो दस, बारह, चौदह, सोलह और अठारह। देखिए इस तरीके से हो गए। अभी क्या चेंज हम करेंगे, स्टेबिलिटी का अगर हम बात करते हैं तो देखते हैं यहाँ पे बॉन्डिंग में कितने आएंगे और कितने आएंगे एंटी बॉन्डिंग में। इसके लिए मैं काम करता हूँ, मैं इसको मिटा दूंगा, आई विल लाइट दिस अगेन। यस, चलिए बात करते हैं इसके क्या होगी स्टेबिलिटी। तो NB का वैल्यू कितना है यहां पे, NB नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स काउंट, दो दो चार, दो छ, दो आठ, दो दस, 10 इलेक्ट्रॉन्स। क्या होगा NA का नंबर जिसमें स्टार होगा, दो दो चार, दो छ और दो आठ, बस यहां पे NA का वैल्यू क्या है, ये है 8। इधर भी NB इज ग्रेटर देन NA, देन द मॉलिक्यूल इज स्टेबल, बिकॉज NB इज ग्रेटर देन NA देन द मॉलिक्यूल इज स्टेबल, आई मीन F2 मॉलिक्यूल एग्जिस्ट। ठीक है, आपको पता है कि फ्लोरीन इज डायटॉमिक मॉलिक्यूल, the molecules like lithium Li2, you know that C2, they also exist but they exist in the vapor phase, hai na? To abhi yahan pe humne likha hai regarding the stability, abhi hum baat karenge kya hoga iska bond order, so 1 by 2 in bracket kya hua NB ka value 10 minus kya hai NA ka value 8, so 1 by 2 into 2 kya aayega value iska 1, iska matlab pata hai fluorine और फ्यूरिन के बीच में है सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट, तो ये है इसका बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड नो, देन द नेक्स्ट वन इज हियर मैग्नेटिक बिहेवियर और मैग्नेटिक नेचर। क्या दिख रहा है आपको, इफ यू सी प्रॉपरली अगेन all the electrons are paired, so we have to write since all the electrons are paired therefore, yes therefore the molecule is डायमैग्नेटिक इन नेचर। स्टूडेंट्स ये तो बहुत बेसिक है, ये आपको नेक्स्ट ईयर काम आएगा, जितना आपका 11th का बेसिक अच्छे से प्रॉपरली समझ में आएगा उतना ही आपको फायदा मिलेगा 12th में। ओके, सो दिस थिंग्स यू हैव टू प्रॉपरली अंडरस्टूड।
इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी। ठीक है, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि लेक्चर देखते भी नहीं है, आई मीन प्रॉपरली देखते नहीं, उसको नोट डाउन करते भी नहीं है, सिर्फ डाउट पूछते जाते हैं। डाउट पूछना आपका हक है, बट बिफोर दैट जो चीज़ें यू नो लेक्चर में प्रॉपरली एक्सप्लेन की गई होती है वो जरा एक बार सुनिए, देखिए क्या होता है। उसके बावजूद अगर आपको कुछ डाउट आते हैं, हाँ और कुछ चीज़ें होमवर्क अगर देता हूँ मैं आपको, तो आपको वो प्रॉपरली करना है, वो टाइम पे करना है। ठीक है, जैसे कि आज का जैसे मैंने आपको बोला है क्या है होमवर्क आपको, यस लिखने का है फॉर्मेशन ऑफ HA2 मॉलिक्यूल, फॉर्मेशन ऑफ Li2 मॉलिक्यूल, फॉर्मेशन ऑफ C2 मॉलिक्यूल, फॉर्मेशन ऑफ B2 मॉलिक्यूल, इसके अलावा फॉर्मेशन ऑफ न्यूऑन। देखिए न्यूऑन में क्या होगा, न्यूऑन में क्या होगा और इलेक्ट्रॉन आएंगे यहाँ पे, मतलब यहाँ पे हो जाएंगे 10 इलेक्ट्रॉन, तो ये भी इधर फिल हो जाएगा। इसमें न्यूऑन में ऐसा केस होगा NB इज इक्वल टू NA होगा, नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स एज वेल एज एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स विल बी सेम। तो इधर ये जो वैल्यू बनेगा ये मालूम है यहाँ पे क्या होगा, द वैल्यू विल बी जीरो, न्यूऑन मॉलिक्यूल NA2 मॉलिक्यूल डज नॉट एग्जिस्ट। फॉर हीलियम ऑल्सो द सेम थिंग विल हैपन, और ये आपको समझना होगा, इसीलिए ये पांच आपको होमवर्क के लिए करने हैं और मुझे दिखाने हैं, ठीक इसी तरीके से जैसे मैंने लिख के दिया है आपको। ठीक है, देखिए मुझे मालूम होता है कि व्हाट्सएप पे मैं चेक करता हूँ कि किसने मुझे होमवर्क भेजा है, मुझे पता होता है। ओके, सो टेक इट सीरियसली, इट्स ओनली फॉर यू, इट्स अ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट। सो चलिए आज हम यहाँ पे रुकते हैं, इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी, इन द नेक्स्ट लेक्चर मे बी वी एंड दिस चैप्टर। ओके, सो प्लीज स्टे एट होम, टेक केयर एंड सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर। गुड नाइट।